दुआ करो रब करीम जब इज्जत दे तो फिर जिल्लत से बचाए, अल्लाह जब आसानी दे तो फिर दिक्कत से बचाए, रब करीम जब रहमत करे तो फिर अपने गजब से बचाए, अल्लाह जब अता करे तो फिर अपनी नाराजगी से बचाए। और बकरी पाला करो, क्योंकि बकरी पालना हुजूर की सुन्नत है। हुजूर ने फरमाया जन्नती जानवर है बकरी। बकरी पालने से आजिज़ी पैदा होती है। अल्लाह का कोई नबी ऐसा नहीं हुआ जिसने बकरी ना पाली हो, हर नबी ने बकरी पाली। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब सुबह दिन चढ़ता है तो फरिश्ते दुआ करते हैं, कहते या अल्लाह सखी को ज्यादा अता फरमा, उसे ज्यादा दे। हुजूर फरमाते हैं जो सखी होता है ना, ये लोगों के भी करीब होता है, अल्लाह ताला के भी करीब होता है।